Hello students, welcome to CBD Eduhub. I am Pushkar Dwivedi and today's topic is circle part number 2. In this chapter we will be discussing about diameter form and three non-collinear point form. Okay, we are discussing the point number first, diameter form of circle. Consider a circle with center O, AB is a diameter, suppose coordinate of A is x1, y1, coordinate of B is x2, y2, let a point on a circle P coordinate x, y, when we meet PA and PB, this angle equal to 90 degree. Angle APB is equal to 90 degree, because semicircle में बना हुआ जो triangle होता है वो right angle होता है. Okay, then from this triangle APB, angle P is equal to 90 degree, so we can see that AP perpendicular to BP. If AP perpendicular to BP means slope of AP multiplied by slope of BP is equal to -1. Slope of AP means y minus y1 upon x minus x1 multiply by slope of BP means y minus y2 upon x minus x2. This is equal to -1. Be applying cross multiplication method, this is equal to y minus y1 y minus y2 is equal to minus of x minus x1 and x minus x2. Clear? Then we use transfer method, x minus x1 multiply by x minus x2 plus y minus y1 y minus y2 equal to 0. Then this equation is called equation of circle in diameter form when endpoints of the diameter are given. Clear? इसको हम अगर सॉल्व करें तो एक और इक्वेशन मिलती है, वो कौन सी है देखते हैं. एक्स स्क्वायर माइनस ऑफ x1 प्लस x2 टाइम्स ऑफ x प्लस x1 x2 प्लस वाई स्क्वायर माइनस y1 प्लस y2 टाइम्स ऑफ y प्लस y1 y2 इक्वल टू 0. स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करें तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस टाइम्स ऑफ x1 प्लस x2 एक्स माइनस y1 प्लस y2 y प्लस x1 x2 प्लस y1 y2 इक्वल टू 0. दिस इज ऑल्सो द इक्वेशन ऑफ सर्कल इन डायमीटर फॉर्म. क्लियर? क्वेश्चंस हम लोग इस पर प्रैक्टिस करते हैं. तो एग्जांपल नंबर 1, सपोज ए मीन्स 1, 3 एंड बी 3, -4 आर द एंड पॉइंट्स ऑफ diameter of a circle, then find equation of circle. There are two methods to solve this question. Method number 1 means diameter endpoint of the diameter form means this equation. Let A 1, 3 as x1, y1.
b point 3 comma minus 4 as x2 y2. Equation of circle is x minus x1 means x minus 1, x minus x2 means x minus 3, plus y minus 3 into y plus 4. This is equal to 0. Solve this equation and find. Method number 2 कुछ इस तरीके से आएगा. A circle and diameter A B, O is the midpoint of the diameter, means center. Here 1 comma 3 is the coordinate of A and 3 comma minus 4 is the coordinate of B. Then coordinate of O equal to x1 plus x2 upon 2, y1 plus y2 upon 2, means 1 plus 3 upon 2 means 2 comma 3 plus minus 4 means minus 1. This is equal to minus 1 upon 2. Okay, then the center is 2 comma minus 1 upon 2, and OA is the radius, means R. Okay, R मिलेगा आपको. जब सेंटर मिल गया, आर मिल गया, मीन्स सेंटर रेडियस फॉर्म से इक्वेशन भी आ सकती है. ठीक है, तो मेथड नंबर वन ये था. मेथड नंबर सेकेंड आपको वहाँ से मिल गया. ठीक है, दिस इज एग्जांपल नंबर सेकेंड. इफ वन एंड ऑफ द डायमीटर ऑफ अ सर्कल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस एट वाई इक्वल टू जीरो इज ऑरिजिन, फाइंड अदर एंड ऑफ द डायमीटर. मीन्स दिस इज अ सर्कल. Equation are given. Then given that one end of a diameter is origin, means 0 comma 0. Find the second end, means coordinate of B find karna hai. X1 y1 origin aage. And O is the center of the circle. Then coordinate of O is equal to 3 comma minus 4. This is equal to 3 comma minus 4. And we can we know or O is the midpoint of AB. Then use midpoint formula. 3 equal to 0 plus x1 upon 2 and x1 equal to 6. And minus 4 equal to 0 plus y1 upon 2 and y1 is equal to minus 8. Then coordinate of B is 6 comma minus 8, and this is the answer. Then एक और हम लोग एग्जाम्पल करके देखते हैं उसमें क्या कह रखा है. ठीक है, एग्जाम्पल नंबर थर्ड. If abscissa and ordinate of a diameter of a circle are given by following relation. Relation is x square minus 2x plus a square equal to 0 and y square plus 4y plus b square equal to 0. Means कहने का मतलब ये है क्वेश्चन का कि ये जो वैल्यू है, मतलब ये जो रिलेशन है, ये abscissa को लेकर के है. मीन्स x1 x2 यहाँ से मिलेगा एंड ये जो रिलेशन आपको प्रोवाइड करेगा ये ऑर्डिनेट का रिलेशन है. मीन्स y1 y2 आपको प्रोवाइड किया जाएगा यहाँ से, x1 x2 यहाँ से, y1 y2 यहाँ से. ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि दोनों जो रिलेशंस हैं ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में है. मीन्स दो रूट्स मिल जाएंगे. ठीक है, ओके. तो अब क्या हो जाएगा, अगर आप रूट्स निकालेंगे यहाँ पे तो आप देखेंगे कि ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर रूट नहीं निकाल पाएगा. तो हमें कहाँ पर पहुँचना पड़ेगा, सीधाचार फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा. जब सीधाचार फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे देन कुछ एक्स की वैल्यू अपने पास इरेशनल फॉर्म में आएगी. कैसे, माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर मीन्स फोर माइनस फोर ए सी मीन्स फोर ए स्क्वायर अपॉन वन. एक्स वन एक्स टू यहाँ से प्लस माइनस की फॉर्म में मिलेंगे. जब आप इसको डायमीटर फॉर्म में रखेंगे तो थोड़ा सा अजीब बनेगा, अपने से सॉल्व नहीं हो पाएगा. मीन्स प्रॉपर आंसर नहीं आ पाएगा. तब क्या करना है, तब आपको कुछ ऐसे टाइप से करना है कि एप्सिसा का रिलेशन कुछ आपको दे रखा था, एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस ए स्क्वायर इक्वल टू जीरो. मीन्स टू रूट्स एक्स वन एक्स टू.
x1 plus x2 equal to means root of sum of the roots. This is equal to minus b over a means 2. x1 into x2 equal to c over a means a square. Same as relation of ordinate y square plus 4y plus b square equal to 0 means 2 roots y1 y2. y1 plus y2 means sum of the roots is equal to minus b upon a means minus 4, and y1 y2 equal to b square. ओके ये जब आप रिलेशन देख रहे हो तो अपने को डायमीटर फॉर्म में हम लोगों ने सॉल्व किया था इक्वेशन को आगे तक वो वाला फॉर्म दिख रहा है. कौन सा फॉर्म था देखते, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस टाइम्स ऑफ x1 प्लस x2x प्लस सॉरी माइनस ऑफ y1 प्लस y2 टाइम्स ऑफ y प्लस x1 x2 प्लस y1 y2 इक्वल टू 0 मीन्स इक्वेशन इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर x1 प्लस x2 मीन्स माइनस का 2x माइनस अब माइनस 4y हो गया प्लस 4y एंड प्लस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू 0 एंड दिस इज द इक्वेशन ऑफ सर्कल. क्लियर, नोट कर लीजिए यहाँ पे. इसके बाद हम लोग अब नेक्स्ट फॉर्म पे हम बात करने वाले हैं. नेक्स्ट फॉर्म क्या है कि 3 नॉन कोलिनियर पॉइंट से होकर के एक सर्कल बनता है, उसकी इक्वेशन कैसे निकाली जा सकती है, हम उस पर बात करने वाले हैं. तो नोट डाउन, नेक्स्ट पॉइंट इज इक्वेशन ऑफ सर्कल पासिंग थ्रू 3 नॉन कोलिनियर पॉइंट्स. ओके, देन कंसिडर 3 नॉन कोलिनियर पॉइंट्स. दिस इज इक्वल टू ए बी एंड सी. थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स तभी बन सकते हैं जब एक ट्रायंगल बन जाए 3 नॉन कोलिनियर पॉइंट्स से लेकर के. ठीक है, तो ये कंसीडर ट्रायंगल फॉर्म हो गया है, मीन्स ए बी सी आर नॉन कोलिनियर. ओके, देन इन तीनों वर्टेक्स से होकर के केवल और केवल एक ही सर्कल पास हो सकता है, उस सर्कल की हमें इक्वेशन निकालनी है. दिस इज द सर्कल, फाइंड द इक्वेशन ऑफ दिस सर्कल. ओके, देन सपोज कोऑर्डिनेट ऑफ ए इज x1 y1, कोऑर्डिनेट ऑफ बी इज x2 y2, कोऑर्डिनेट ऑफ सी इज x3 y3. लेट इक्वेशन ऑफ सर्कल इज x2 प्लस y2 प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c इक्वल टू 0. इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन नंबर फर्स्ट. हियर g, f एंड c थ्री अननोन्स. ओके, थ्री अननोन्स g, f एंड c. फाइंड द वैल्यू ऑफ g, f एंड c एंड पुट इन इक्वेशन नंबर फर्स्ट. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे हम फाइंड करेंगे g, f और c की वैल्यू को. ये सर्कल है, इस पे पॉइंट ए लाई कर रहा है, मींस कोऑर्डिनेट ऑफ ए सेटिस्फाइंग द इक्वेशन. क्लियर, इफ पॉइंट ए x1 y1 सेटिस्फाइंग द इक्वेशन फर्स्ट, देन दिस बिकम x1 स्क्वायर प्लस y1 स्क्वायर प्लस 2x1g प्लस 2y1f प्लस c इक्वल टू 0. दिस इज इक्वेशन नंबर सेकेंड. पॉइंट बी सेटिस्फाई अगर करेगा तो इक्वेशन क्या बनेगी, x2 स्क्वायर प्लस y2 स्क्वायर प्लस 2x2g प्लस 2y2f प्लस c इक्वल टू 0 मीन्स इक्वेशन नंबर थर्ड. एंड पॉइंट सी सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स इक्वेशन विल बी x3 cube square प्लस y3 square प्लस 2x3g प्लस 2y3f प्लस c इक्वल टू 0. देन सॉल्व इक्वेशन सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ. फाइंड द वैल्यू ऑफ g, f एंड c. ये
इसलिए पॉसिबल है कि थ्री इक्वेशंस है, थ्री अननोन्स है, थ्री इक्वेशंस थ्री अननोन्स मीन्स जी एफ एंड सी, इनको सॉल्व करेंगे फिर हम क्या करेंगे वैल्यू ऑफ जी एफ एंड सी निकालेंगे और उसको पुट करेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट में। तो लिख लेते हैं इसको, फिर उसके बाद ये क्वेश्चन इस पर करेंगे। फाइंड द वैल्यूज ऑफ जी एफ एंड सी बाय सॉल्विंग इक्वेशन इक्वेशंस सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ एंड पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, देन इक्वेशन फाइनली इक्वेशन फर्स्ट जो मिलेगा वो क्या होगा, वो इक्वेशन ऑफ सर्कल होगा। इस पर एक हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं कैसे होगा ये। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फाइंड द इक्वेशन ऑफ सर्कल पासिंग थ्रू थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स, ए मीन्स 0,0, बी 3,0 एंड सी 0,4। ए बी सी आर नॉन कोलिनियर बिकॉज ए इज ऑरिजिन, बी लाई ऑन एक्स एक्सिस, सी लाई ऑन वाई एक्सिस, क्लियर। देन सॉल्व, सपोज इक्वेशन ऑफ सर्कल इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c इक्वल टू 0। पॉइंट ए सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स 0 प्लस 0, 0 प्लस 0 प्लस c इक्वल टू 0 मीन्स c इक्वल टू 0, क्लियर। सिमिलरली पॉइंट बी सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स x स्क्वायर मीन्स 9, y स्क्वायर 0 प्लस 6g प्लस 0 प्लस c इक्वल टू 0, c पुट हियर, वैल्यू ऑफ c पुट इन दिस इक्वेशन, देन c इक्वल टू 0, देन g इक्वल टू माइनस 9/6, दिस इज इक्वल टू -3/2। पॉइंट c सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स 0 प्लस 4 स्क्वायर मीन्स 16 प्लस 0 प्लस 8f प्लस 0 इक्वल टू 0 मीन्स c वैल्यू 0, देन f इज इक्वल टू -2। फाइंड g सॉरी c, g इक्वल टू -3/2 एंड f, तीनों वैल्यूज आ गई। इसके बाद हम लोग इसमें पुट करेंगे तो इक्वेशन क्या बनेगी, इस इक्वेशन को आप मैं यहाँ पे देखूँ तो क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर वैल्यू ऑफ जी -3/2 इंटू 2x माइनस का 4y इक्वल टू 0 मीन्स एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर -3x -4y इक्वल टू 0। दिस इज द फाइनल इक्वेशन ऑफ द सर्कल। तो ये मेथड है इसको सॉल्व करने के लिए। अगर आप थोड़ा सा पॉइंटों को जानते हैं समझते हैं तो हम यहाँ पे ये भी समझ सकते थे कि ये ए बी सी जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल के कोऑर्डिनेट्स हैं, तो तब क्या होगा, तब ए इज राइट एंगल, देन 3,0 एंड 0,4 इज द एंड पॉइंट ऑफ द डायमीटर। हम इससे भी सॉल्व कर सकते थे, तो ये इसका मिड पॉइंट हो जाता, सेंटर हो जाता, ये क्या था ए था, तो हम लोग इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे डायमीटर फॉर्म के एंड पॉइंट्स को लेकर के। लेकिन ये वाला मेथड जो मैं आपको बताना चाह रहा था वो इस टाइप से ही सॉल्व होगा, ठीक है। थ्री इक्वेशंस बनेंगे, उन थ्री इक्वेशंस को सॉल्व करके थ्री अननोन्स होंगे जी एफ एंड सी, उसकी आप वैल्यूज निकालेंगे, उसके बाद इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर दिया जाएगा। ओके, एक क्वेश्चन हो गया है, एक और देख लेते हैं इसको लेकर के।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ नॉन कोलिनियर पॉइंट्स को लेकर के, फाइंड द इक्वेशन ऑफ सर्कल पासिंग थ्रू पॉइंट्स ए 0, 0, बी रूट 3, 1 एंड सी 0, 2. ओके, ए बी एंड सी आर थ्री पॉइंट्स, थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स एक्चुअल. देन बी लोकेट ए बी कॉमा सी. ए 0, 0, बी रूट 3, 1 एंड सी 0, 2. कंसिडर ए क्वेश्चन ऑफ सर्कल, दिस इज इक्वल टू एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस 2 टाइम्स ऑफ जी एक्स प्लस 2 टाइम्स ऑफ एफ वाई प्लस सी इक्वल टू 0. दिस इज इक्वेशन नंबर 1. पॉइंट ए सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स 0, 0, + 0, + 0, + 0 प्लस सी इक्वल टू 0. हियर सी इक्वल टू 0. वन अननोन क्वांटिटी वी फाइंड आउट. पॉइंट बी सेटिस्फाइंग द इक्वेशन, इफ पॉइंट बी सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स एक्स स्क्वायर इक्वल टू रूट 3 का स्क्वायर मीन्स 3 प्लस 1 प्लस 2 रूट 3 टाइम्स ऑफ जी प्लस 2 टाइम्स ऑफ एफ इक्वल टू 0. दिस इज इक्वेशन नंबर 2. पॉइंट सी सेटिस्फाइंग द इक्वेशन मीन्स 0, + 4, + 0, + 4 एफ इक्वल टू 0 मीन्स एफ इक्वल टू -1. Put the value of f equal to -1 in equation number 2 and find getting the value of g means 4 + √3 of g minus 2 equal to 0 means 2√3 of g equal to -2 and g is equal to -1/√3. Okay, g, f and c, all three values we find out and put in equation number 1. This is equal to x square plus y square minus 2/√3 times of x minus 2 times of y equal to 0. This is the equation of circle. Clear? ये अब इसको एक तरीके से और देख सकते थे आप method number 2 से. कैसे, क्या आपने ए देखा 0, 0 है, बी पॉइंट √3, 1, सी 0, 2. अगर आप ध्यान से देखें तो ए बी की जो डिस्टेंस होने वाली है मीन्स 2, वही डिस्टेंस ए सी की भी होने वाली है. आप डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज करेंगे और यही डिस्टेंस आपका बी सी की भी होने वाली है 2. मीन्स ए बी सी आर इक्विलेटरल ट्रायंगल. इफ ए बी सी इज इक्विलेटरल ट्रायंगल देन सेंट्रॉइड्स वर्क एज सर्कम सेंटर. दिस इज इक्वल टू सेंट्रॉइड एंड ये क्या करेगा, ये सर्कम सेंटर की तरह वर्क करता है. मीन्स अगर मैं जी के कोऑर्डिनेट निकालता तो √3/3 मीन्स जी इक्वल टू आ जाता हमारे पास √3/3 कॉमा, अगर मैं f की बात करता तो मतलब कोऑर्डिनेट ऑफ y की बात करता तो 0 + 1 + 2 मीन्स 3/3. दिस इज इक्वल टू 1/√3, 1. तो ये हमारे पास सेंटर मिल जाता सर्कल का और g से लेकर के आप b या a कहीं किसी की भी इक्वेशन निकालते तो ये रेडियस मिल जाता. तो सेंटर रेडियस फॉर्म से ये दोबारा से भी सॉल्व हो सकता था, लेकिन ये वाला जो मेथड है ये हम लोगों ने किसको लेकर के किया है, थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स को लेकर के सॉल्व किया है. उससे हमें यहाँ से इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इक्वेशन 3 को सॉल्व करते हुए ही लेके आना पड़ेगा. ओके स्टूडेंट्स, तो ये टॉपिक होता है कम्प्लीट. अब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे. अगले वीडियो में बात हम करने वाले हैं डिफरेंट केसेस ऑफ अ सर्कल के बारे में. मीन्स डिफरेंट केसेस मीन्स कि सर्कल की पोजीशन क्या होने वाली है, नंबर ऑफ सर्कल्स कितने बनते हैं अगर ये पोजीशन है, और बहुत सारी बातें होंगी जो उस पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं. ओके, थैंक यू.